आज आमर वीडियो हवा जाऊँगी प्रथम टी नेचर वीडियो हम ता सहित कुकिंग हम ता सहित हम आमर इटिंग चैलेंज। आज इटिंग चैलेंज रे जी हार सी आज बासन माज आज आसी मो सहित अनिल भाई सुंदर तृप्तिर अवसाद नाई जेते देखुले नुआ दिशुथाई ये जो सब जिनसटा शुणी आम तार रियलिस्टिक उदाहरण है यही प्लेसटा जोटी की माने भोजी भात आउ किछि न भाई भाई देखो ये मेरा कैंपिंग टेंट है। शुरू करते चलो टेंट लगाओ भैया। आज थोड़ा नाश्ता पानी करेंगे, नेचर को एंजॉय करेंगे और आपको हम सब दिखाएंगे कि हम कैसे कैंपिंग करते हैं। भैया देखो मेरा कैंपिंग टेंट कैसा लग रहा है आप लोग को? मस्त लग रहा है ना? हाँ मस्त है। इसके लिए एक लाइक बन दो, इसके लिए एक लाइक चाहिए भाई। जगह के लाऊ जी जगह एक नंबर कैंपिंग में बेस्ट ना। झरका नहीं गिरा झरका नहीं दियो कितना देलो हातरा देखिए केते बड़ गला। ओ ठीक है क्या हम चाय बनाओ पिया। रिलैक्स करने के लिए थोड़ा हम चाय बनाएंगे, थोड़ा चाय फ्राई बनाकर पियेंगे। उसके बाद हम जाएंगे चिकन करने के लिए। आज भैया क्या बनेगा? चिकन करी और चिकन का कंपटीशन भी आज होगा। बहुत तेज हवा चल रहा है यहाँ पर ना। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆସନ୍ତା କାଲି ଦୀପାବଳି, ତ ଦୀପାବଳି କୁ ବହୁତ ସେଫ୍ଟିରେ ମନାନ୍ତୁ। ଦୀପାବଳି ଯେମିତି କାହାର ହାମ୍ପର ନ କରୁ, କାହାର ହାତ ଗୋଡ଼ ପୋଡ଼ି ନ ଯାଉ, ଦେଖିକି ବାଣ ଫୁଟାନ୍ତୁ। ଆଉ ପଶୁ ପକ୍ଷୀ ଖାସ କରିକି ଦୀପାବଳି ଦିନ ବହୁତ କଷ୍ଟ ପାଆନ୍ତି ବାଣ ଶବ୍ଦ ଯୋଗୁଁ ଆଉ ତାର ଧୂଆଁ ଯୋଗୁଁ। ତ ତାଙ୍କୁ ଦେଖି ଇକୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡଲି ବାଣ ଫୁଟାନ୍ତୁ, ବହୁତ ସାଉଣ୍ଡ ବାଲା ବାଣ फुटाନ୍ତୁ नहीं ना कौन भाई? राइट ना नहीं? यहाँ पर हमारा गैस फिर लग गया। यहाँ पे बनेगा चाय रिलैक्स के लिए। ठीक है, दीपावली, हैप्पी दीपावली टू ऑल ऑफ यू। भाई की तरफ से भी हैप्पी दिवाली टू ऑल ऑफ यू। दिवाली के लिए सबको हैप्पी दिवाली। गया पानी, ये गया पानी संतोष भाई के स्टाइल में। क्या डाला? शक्कर, चीनी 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 चीनी। ये गया अमूल। भैया ने आज बहुत मेहनत करके चाय बना रहे हैं ताकि चाय बना के हम थोड़ा रिलैक्स हो गए और हमारा फीस्ट में मन लगेगा। थैंक्स संतोष भैया। भैया क्या डाला? आपत्ति। अच्छा, चलो अनिल, चाय हो गया, चाय हो गया। ठीक है, चलो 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 चलो।
अनिल चाय कैसा लग रहा है? हाँ जबरदस्त। जो पीछे का साइड कैसा लग रहा है? व्यू एकदम जबरदस्त है, पीछे वाला ना मस्त है ना। पीछे वाला एक खेत है ना, हाँ खेत के नीचे जो पानी जा रहा है नाल में, जो बहुत अच्छा लग रहा है। और पीछे जो ये जो पेड़ है, जो कौन सा पेड़ है, ताल का पेड़ है ना, वो भी बहुत सुंदर लग रहा है। जाएंगे उधर। हाँ, हम ये खत्म करके उसके बाद जाएंगे कैंपिंग। आप भी ऐसे जगह चुनकर ऐसे भी कर सकते हो, फैमिली के साथ आकर ऐसे चाय का मजा लग सकते हो, कैंपिंग कर सकते हो। और एक बात मैं सबको बोलना चाहता हूँ, बोलो। कैंपिंग करने के पीछे बहुत मेहनत लगता है। बहुत मेहनत लगती बहुत मेहनत नहीं भाई, बहुत मेहनत लगता है। दिखने के लिए हम मेहनत करके आपको आउटपुट देते हैं वीडियो में देखने के लिए, लेकिन उसके पीछे बहुत मेहनत लगता है। ठीक है, हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर दिन है, तो इसीलिए तो हमारा चैनल है EVS संतोष 602 एंटरटेनमेंट वीडियो। EVS संतोष 602 है ना, वो भी देख रहे हो, सब्सक्राइब करो, क्योंकि बहुत मेहनत लगता है वीडियो करने के लिए। प्लीज़ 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 हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर दो। नए हेयर कटिंग स्टाइल में हम काट रहे हैं प्याज को। Oh my god. आज मौसम कैसा है? क्लाइमेट बहुत अच्छा है, अच्छा क्लाइमेट है। ठंडा लग रहा है। आपण माने जगह को आछे विजिट कर परिबे। वाओ, ब्यूटीफुल सीन। देखो आज्ञा कौन अच्छी यही सीन रे ही सबू खेल। आगे देखो गोटे धान खेत हो माने बढ़िया पूरा ग्रीन ग्रीन देखा प्राय लगभग धानटा हो गला, बढ़िया लगुच। हाँ, आग जल रहा है। पानी थोड़ा मार दो मुंह में। कहाँ पर आगे पानी है ना। आँख में मारो, आँख में पानी मारो। अभी ठीक लग रहा है। लग रहा है ठीक। हाँ। कंको एबे हमर चिकेन हबो। चिकेन में रेडी, प्रथम तेल पके दवा। ठीक ना। चलो बोला पकेलो गोटा मसाला। हाँ प्याज पकेली। हाँ, गला टमाटो टमाटो जाइला पुणी आउ टे पकाला टमाटो। पियाज नाली है पर्यटन जिते कसेब, नाली है जिते कसेले टेस्ट अधिक बाहर। एबे सांग माने पहला लूण लुण टे पकईदे कौन हम, पियाजटा टे कौन हो भलसे फ्राए हो। चिकेन मसला, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पका हल्दी, रहा आमर काश्मीर चिली। हाँ ठीक घोड़े दे, घांटी देला भल अच्छी ग्रेवी। हाँ आउ गोटे ये पड़ो बा अदर रसुण पेस्ट पके दे। तो सांग मैंने आप देखिपे मसला ये आउ टे हम, कारण सब प्रकार मसला पड़ी मिक्स हो, ये आउ टे मरब, आउ टे नाली अंश पड़ो। अच्छा अच्छा ठीक है। हेलो गाइज, हाय गाइस, आपण माने सब केमती अछंती? आमे बहुत भल रे अछु। एबे हम चाली छी कोन चिकेन रोसेई। आउ हमरो रोसेई भी लाहेला
अनिल आज आज रोसई करुची एंजॉय आज एंजॉय लाଗୁଛି आज बहुत भल नेचर रे हम आसछु एठी भल पानी जाउची ता सहित सेठ ताळ गछ सातरा अछि पूरा मस्त लाଗୁଛି आपण माने देखोंतु से ताळ गछ देखोंतु हां आलू चिकन पहिला पकाओ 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 रिकॉर्डिंग करछुटी हाँ रिकॉर्डिंग चल पका हां पकाओ ये गया चिकन संतोष भाई के स्टाइल में वाह गिर जाएगा देखो कढ़ाई गिर जाएगा एबे हमर चिकन प्रस्तुत हेई गलानी प्लेट रखिलो प्लेटिंग करी अनिल कहूँ कषा खाइब कषा टे चाहिए हेलो फ्रेंड्स हाय हेलो नमस्ते भलर था समस्ते आज आमर हूँ अरुआ भात को चिकेन आज हूँ आज कंपटीशन हूँ तार आज जी हार से आज बासन बाजिब स्टार्ट करिया रेडी 1 2 3 स्टार्ट आज अनिल को हारे मैच ऑन जीती है जी हारी है तो से बतल पनिशमेंट नेबे पनिशमेंट कौन बासन माजियो तो पानी रे हो बासन माजो कर तुम पे पनिशमेंट रहला बर्तन सान गाने देखंतु संतोष भाई आज मोठू चैलेंज रे हारी जाईची आसी पनिशमेंट संतोष भाई रथला से सब तक बासन धोइयो बोली वर्तमान संतोष भाई बासन धोइया को आईची बासन हेटी मुझे पनिशमेंट दौने बासन दी क्लीयर करिकी धोइयो पूरा भल से माउसी किसी कंप्लेंट देवेनी बासन रे कौन चिन्ह लगी बोली ठीक अच्छे हाँ मेरा भी टाइम आएगा मैं मना नहीं कर रहा हूँ वर्तमान पनिशमेंट सेक्शन चली वर्तमान संतोष भाई बासन दौर दुआ दुआ कौन मालिक धुआ चलती भल से हाँ तेरा टाइम में आएगा मेरा टाइम आएगा जब मैं बासन नहीं धोऊंगा क्या धोगे मैं खुद को धोऊंगा एठू देखो कैंपिंग टेंट आमर मस्त लगुच मस्त चिकेन झोल तो आमर खाइबे माछ माने खाइदेबे एमती चिकेन कर माछ माने खाइबे आमे माने दाबी देले हम देले माछ छाड़ी माछ माने छाड़ी माछ भी खाइदेबे धुआ चलची बासन कुसन धुआ चलची पहला धोई दियो बारिश आ रहा है जल्दी जल्दी बारिश में हम भीगेंगे हम तुमको भी भिगाओगे अच्छा ये हुई ना बात तुम क्या डायलॉग मारा तुम छाड़ देली एटा लास्ट बासन थला धोई दो छाड़ देली जा हां कहू आगा माने कहती कौन कह आगा माने आज मते हरै देछि नेक्स्ट टाइम अनिल को सियोर हरै नेक्स्ट टाइम आमे कोन करिया वीडियो बनेवा हरा हरी हवा कि हारुची देखिया नेक्स्ट टाइम आमे करिवु चिकन बिरयानी हब भलसे आउ डे नेक्स्ट बढ़िया जगह हब जोटा कि आपण माने देखिबे आउ वीडियो रे मध्य शानदार हब जबरदस्त हब बिंदास हब धमधड़ास हब आ कोन कहछ हां आउ कोन कहबो को आ कोन कहबी एती कहि रहिली पुनी देखा हबो नेक्स्ट वीडियो रे रहउछु जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।